मेरा सतगुरु नानक चैनल विच आप जी का स्वागत है। गुरु प्यारी साध संगत जी, वीडियो नू लाइक करियो, शेयर करियो ते कमेंट करके अपना प्यार जिहड़ा बख्शिश करियो। आप जी दे चरणा दा धूड़ होण दा जिहड़ा माण है, साडी टीम नू बख्शिश करियो। विच संगत हर भरा वसै जीओ वाला सिद्धांत जिहड़ा है ਸਾਡੇ ਤੇ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਓ, ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਧੂੜ ਬਖਸ਼ਦੇ ਰਹਿਓ। ਇਹੋ ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ ਵਰਤੂੰਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸੰਗਤ ਤੋਂ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਗੁਰੂ ਸਵਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜੀਵਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜੋ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਮਝ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਕਿਸੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸਮਝਾਂਗੇ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਉਪਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝਣਾ। ਅਨੇਕਾਂ ਉਪਦੇਸ਼ ਨੇ, ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਸਮਝਾਂਗੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਉਪਦੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਆਪ ਜੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਔਰ ਆਓ ਪਹਿਲਾਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਗਵਾਓ। ਆਖੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਉਚਾਰੀ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀਆਂ ਪੋਥੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਤਰਿਤ ਕੀਤੀਆਂ, ਪੋਥੀਆਂ ਵਿੱਚ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਬਾਖੂਬੀ। ਆਪਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੇਖਿਆ, ਇਤਿਹਾਸ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਸੁਣਿਆ, ਵਿਚਾਰਿਆ ਹੈ। ਔਰ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋ ਹੀ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ, ਉਹ ਕੀ ਸੀ? ਇੱਕ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ, ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ। ਇੱਕ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਦੀ ਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਤੀਜੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਜੀ ਹੋਈ। ਜੇ ਕੋਈ ਕਵੇ ਜੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਲਾਣੇ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ, ਉੱਥੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਭੂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਲਈ ਹੀ ਪ੍ਰੇਰਿਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਸੁਣਨ ਦੇ ਲਈ ਹੀ ਪ੍ਰੇਰਿਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਕੌਣ ਹੈ? ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਇੱਕ ਹੈ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਪੂਰੀ ਮਨੁੱਖਤਾ, ਪੂਰੀ ਖਲਕਤ ਵੀ ਇੱਕ ਹੈ। ਜਾਤ ਪਾਤ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਖਰੇਵੇਂ ਪਾਏ ਨੇ, ਪ੍ਰਭੂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਇੱਕ ਵੀ ਬਖਰੇਵਾ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿ ਧਰਮਾਂ ਜਾਤਾਂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਵੰਡੇ ਜਾਓ, ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਧਰਮਾਂ ਜਾਤਾਂ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਵੰਡ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਓ। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ੇ, ਉਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਾਤਾਂ ਪਾਤਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਵੰਡ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ। ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ? ਇਹ ਫੋਕੀ ਚੌਧਰ ਤੇ ਜਟਵੈੜ ਪੁਣੇ ਔਰ ਫੋਕੀ ਆਕੜ ਆਪਣੀਆਂ ਚੌਧਰਾਂ ਨੂੰ ਚਮਕਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋਇਆ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸਭੇ ਸਾਂਝੀ ਵਾਲ ਸਦਾਇਨ ਕੋਇ ਨਾ ਦਿਸੈ ਵਾਰਾ ਜੀਓ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਤੇ ਇਹ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਇਹ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਨਾ ਦਿਸੈ ਬਾਹਰਾ ਜੀਓ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰਲੇ ਕਿਵੇਂ ਦਿਸਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਸਾਨੂੰ ਬੇਗਾਨੇ ਕਿਉਂ ਦਿਸਣ ਲੱਗ ਪਏ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਬੇਗਾਨੇ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹਾਂ? ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਤੇ ਪਰਤ ਚੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਪਰਤ ਕਿਉਂ ਚੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ? ਉਹ ਫੋਕੀ ਸ਼ੌਹਰਤ ਦੀ ਪਰਤ ਚੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨਾ ਆਈ, ਤੂੰ ਫਲਾਨੀ ਜਾਤ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਉਸਾਰ ਦਿੱਤਾ, ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆ ਕੇ ਵਿਖਾਈ, ਲੈ ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ। ਅੱਜ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀਆਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ, ਅੱਜ ਧਰਮ ਦੇ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਾਨਫਰੰਸਾਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਤਾਂ ਪਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਕੇ ਵੋਟਾਂ ਇਕੱਤਰਿਤ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਸ਼ਰਮ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਅੱਜ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੋਚ ਭਰਪੂਰਨ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਪਹਿਰਾ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕੇ, ਨਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਰੂਪ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅਸਲ ਦੁਨੀਆ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਸਕੇ, ਨਾ ਹੀ ਉਹ ਸੋਚ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਸਕੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਚਾਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਬਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਲੈ ਤੂੰ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾ, ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਭੇ ਸਾਂਝੀ ਵਾਲ ਸਦਾਇਨ ਕੋਈ ਨਾ ਦਿਸੈ ਵਾਰਾ, ਸਭੇ ਸਾਂਝੀ ਵਾਲਤਾ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਗੁਰੂ ਨੇ, ਕੋਈ ਨਾ ਦਿਸੈ ਵਾਰਾ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵਾਰਲਾ ਨਹੀਂ ਦਿਸਦਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹਾਂ ਨਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰਲੇ ਦੀਂਦੇ। ਕੋਟ ਕਰਨ ਦੀ ਜਹੈ ਪ੍ਰਭ ਪ੍ਰੀਤਮ, ਹਰ ਗੁਣ ਸੁਣੀਐ ਹੈ ਅਵਿਨਾਸੀ ਰਾਮ। ਕੋਟ ਕਰਨ ਦੀ ਜਹੈ, ਪ੍ਰਭ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਭੂ ਪ੍ਰੀਤਮ ਜੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਹਰ ਗੁਣ ਸੁਣੀਐ ਹੈ, ਪ੍ਰਭੂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਗੁਣ ਸੁਣਨੇ ਨੇ। ਤੇ ਅਵਿਨਾਸੀ ਰਾਮ, ਜੋ ਅਵਿਨਾਸੀ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ, ਉਹ ਰਾਮ ਜੋ ਰਮਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਗੁਣ ਨੇ ਉਹਦੇ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਪਰਮਾਤਮਾ ਖਲਕਤ ਨੂੰ ਉਹ ਬਣਾ ਚੁੱਕਿਆ, ਸਾਜ ਚੁੱਕਿਆ, ਪਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪ ਇੱਕ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕੋ ਹੀ ਇਨਸਾਨ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਦਾ। ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਰੂਪ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸੁਣ ਸੁਣ ਇਹੋ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹੋਵੇ, ਕੱਟੀਏ ਕਾਲ ਕੀ ਫਾਸੀ ਰਾਮ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਗੁਣ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਨੇ? ਸੁਣ ਸੁਣ ਇਹੋ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹੋਵੇ,
कहिंदे ने जदों जदों बंदा सुणदा है नित वडियाई नूं सुणदा है, ये मन निर्मल हो जांदा है, निर्मलता ही कबूल कर लैंदा है। कट्टी है काल की फांसी राम, काल की फांसी कट्टी जांदी है, काल की फांसी निकल जाती है दिमाग चो, काल की फांसी इस गलमे विचों निकल जाती है जो बंदा प्रभु परमात्मा दे नाम नाल जुड़ जाता है। अज असी जुड़े हुए, क्यों नहीं जुड़े हुए? असी जिहड़े जुड़े हुए ने धन्नवादी हाँ, पर असल रूप में मेरे वर्गे ने जिहड़े अजे तक जुड़े ही नहीं हुए। मेरे वर्गा शब्द मैं तां वरतिया खुद नूं संबोधित करते, क्योंकि लोग कहिंदे ने लो जी सानूं कह दिता जी, इह जे साडे ते तवा ला दिता जी। नहीं भाई, ये गुरु की जिहड़ी बाणी है ना, किसी ते टीका टिप्पणी नहीं करती, किसी के निजी जीवन नूं नहीं उघेड़दी। वह गल वखरी है कि सानूं इंज आप नूं लग पैंदा वी सानूं गल कह दित्ती, क्योंकि जिथे घाट हुंदी ना बंदे नूं अपने आप लगन लग जांदा है कि जी गल मेरे ते ला के कही है। नहीं प्यारे, वो गुरु की बाणी किसी एकले नहीं, ये तो सर्व सांझी वालता का उपदेश दिंदी है। सतगुरु कहिंदे ने सुन सुन एहो मन निर्मल होवे, कट्टी है काल की फांसी राम। सतगुरु कहिंदे ने काल की फांसी कट्टी जाती है, जूना की फांसी कट्टी जाती है जो सुनेगा, सुने दुख पाप का नास। ये भी मेरे सतगुरु ने कह दिता, सुनना है तू गुरु का उपदेश सुनना है, सुन नाल कहिंदे काल की फांसी कट्टी जाती है। सुने दुख पाप का नास, दुखां ते पापां का नास हो जाता जे तू गुरु का उपदेश सुन के मन लें। ये भी मेरे सतगुरु ने नाल ही कहा। इस करके आपां गुरु का उपदेश मनीए ते गुरु का उपदेश पूर्ण रूप में मनीए, विखावे लई ना मनीए। ये मैं खास परसनल तौर पर बेनती करदा, सुनीए गुरबाणी नूं सुणीए। नहीं पढ़ सकते तो सुन लीए बह के, जे पढ़ सकते हैं तो व्याख्या नूं विचार लीए, अपने हिरदे रूप घर में झात मार लीए कि सतगुरु कहिंदे की पए ने ते मैं करदा की पिया हाँ। भैणां घर में गुरबाणी पढ़ सकदियां ने, नहीं पढ़ सकदियां सुनो। जे गुरबाणी घर में चलदी होवे ना, बंदा कहिंदा लो बंद कर तू कोई प्रोग्राम ला होर, इहनूं बंद कर तू। पर घर में कोई समागम आसे पासे कोई होवे, इतों तक मैं कई लोगों वेख्या, वह कहिंदे ने ले भाई जी तड़की लग जाते हैं, बारी बंद कर दे गिरा गुरुद्वारे दे, भाई जी होर कोई काम नहीं है। हम कूकर तेरे दरबार भौंके आगे बदन प्रसार, साड़ी ते ड्यूटी लगी हुई है भाई, असी तो अपना काम करना है, असी तो गुरु घर के कूकर हाँ, गुरु नानक के कूकर, असी अपनी ड्यूटी सेवा निभा रहे हैं। पर बेनती करूँगा इतने कितने ना कि साढ़े बच्चे खड़ोत है, सानू गुरबाणी चंगी नहीं लग रही, सानू गुरु का उपदेश चंगा नहीं लग रहा। गुरु के उपदेश नू धारना तो दूर, असी गुरु का उपदेश सुनाउण वाले नू भी मंदा चंगा बोलदे आ। हाँ, हो सकता है किसी एक दे जीवन में घाट वाद हो, पर सारिया के जीवन में घाट वाद नहीं, सारे एक बराबर नहीं। जे आप सारिया एको तकड़ी तोलीए, उत्थे बेनती करूँगा कि सारिया एक पासे तोल के रख देना सियाणप नहीं है। बोरी बुरे बंद कर दे, मोहरियां बंद कर दे, देखी कि गुरबाणी का शब्द अंदर ना आ जाए। सतगुरु कहिंदे ने बुरे काम को उठ खलोया, नाम की बेला पै पह जोया। बुरे काम नूं उठ के खलो जांदा है जदों नाम का बेला आउंदा है, उदों सौंदा है, चादर ले लै के सौंदा है, पासा मार के सौंदा है। नहीं नहीं सौं जा, अजे बेला नहीं होया, अजे अजे तू उठना नहीं है, फिर ये सौंदा पिया। सतगुरु कहिंदे ने बुरे काम नूं तो भज के उठ खलोंदा ना, भावें सारी रात जागना पै जाए तां वी कोई परवाह नहीं। पराए धन माल दे लई जागना पै जाए, डाका मारन जाना है तां वी कोई परवाह नहीं। कहिंदे बिबचार करन दे लई उठना पै जाए तां वी कोई परवाह नहीं। कहिंदे जे कहना भी अमृत वेले उठ जाइए प्रभात फेरी ते जाना है, नहीं नहीं मैं ते थक्या होया, मैनू ते नींद बड़ी आ रही है। जिहड़े सुबह उठ पैंदे ने, जिहड़ियां बीबियां सवेरे उठ के अमृत वेले कम कर लैंदियां ने, सारे दिन विच उहनां दे कम्मां दी कोई रीस नहीं कर सकदा। एक 8 बजे उठ रहे हैं, एक 7 बजे उठ रहे हैं, जिहड़े 5 बजे 4 बजे उठ के खलो के कम नबेड़ लैणे ने, उहनां वर्गी रीस कोई नहीं कर सकदा। वह असल मैने विच गुरु नानक दे सिख ने। कल्ला उठना ही नहीं, जे आपां कहीए भी उठ के मैं घर दे कम नबेड़ ले जी, मैं ते हुण वड्डा भागा वाला नहीं, जिन्ना चिर गुरु कोले हाजरी नहीं लवाई उन्ना चिर नहीं। गुरु कोले हाजरी जरूरी है। धन ने वह भैणां जिहड़ियां तड़के उठ के गुरु नाल जुड़दियां ने, गुरु की बाणी नाल जुड़दियां ने, अमृत वेले गुरु का दर्शन करदियां ने, गुरु अपने घर के कम्मां कारां विच भी फास्टिंग रखदियां ने, वह धन ने, धन उहनां दे जीवन ने। गुरु नानक साहब ने इसे करके उपदेश दिता है। सतगुरु गुरु नानक साहब कहिंदे कोट करन दीजे हैं प्रभ प्रीतम। कोट करन,
करोड़ा ही दीजै प्रभ कहिंदे कारण तेरे कोले अनेकां ने करन भाव की दीजै प्रभ प्रीतम तैनूं प्रीतम ने दित्ते ने हर गुण सुनिया है अविनाशी राम करोड़ा ही तेरे कोल साधन ने प्रभु परमात्मा की बंदगी कर ली उहदे नाम नूं गायन करन लई सिमरन दे लई करोड़ा ही साधन ने तेरे कोल परमात्मा ने इहो जिहे तैनूं बख्शिश कीते ने गुण सुनिया है अविनाशी राम गुणा नूं सुन उहदे वर्गे गुण बना सुन सुन एहो मन निर्मल होवै कहने सुन सुन के जिमें जिमें सुनेगा तेरा मन निर्मल हुंदा जाएगा कटिए काल की फांसी राम काल की फांसी तू कटदा जाएगा अपने आप तेरे ते कृपा हुंदी रहनी है ऐ भलिया तू ये जिहड़ा सब कुछ करके वेखना है खाड़ा लग्या होवे कितें बंदा कहिंदा बूहे बारियां पट के रख दिया आवाज अंदर आवे गुरबाणी चलती होवे बंदा कहिंदा क्यों गाह पाया ते गुरबाणी जे टीवी ते भी चलती होवे ना कई बंदे इहो जिहे ने ले बंद करो जी कितें रौला पाया ले हद हो गई कीर्तन चलता होवे आवाज घट कर दे रौला पाया कोई गाने चलते हो कोई ऐसी पिक्चर चलती हो बंदा कहिंदा आवाज कर थोड़ी जी मजा आ रहा सुनांगे ये की है ये गुरु तो टुटे हुए निशानियां ने भाई आपां तकरीबन जुड़ना है तो जोड़न वाली गल करनी है तो आपां गुरु नूं मिलना है गुरु नाल मिलाप करन दी कोशिश करनी है सुन के भी मिलाप हो सकता है जुबान नाल बोल के भी मिलाप हो सकता है अखां नाल वेख के भी मिलाप हो सकता है तो हिरदे रूप घर विच तार जुड़ी हुई करके चाहे बंदा लखां किलोमीटर दूर बैठा है उत्थे भी मिलाप हो सकता है अंदरों अंदरों मिलाप करना है आपां अंदरों बाहरी तौर पर मिलाप नहीं गुरु घर भावें आप दस वारी जाइए भावें गुरुद्वारी बैठे रहिए आप कही मेरा गुरु नाल मिलाप हो गया नहीं जिन्ना चिर उपदेश नूं सुन के मन के धारण करके जीवन में लागू नहीं किया उन्ना चिर मिलाप की किसी भी सीढ़ी हाथ नहीं पैंदा यह गल तुसीं याद रखनी है इस करके आप गुरु नानक सच्चे पातशाह दे शब्दां नाल जुड़ के रहना गुरबाणी नाल जुड़ के रहना व्याख्या नूं थोड़ा थोड़ा करके समझो गुरबाणी नाल सांझ पाओ नहीं सांझ पा सकते गुरबाणी नूं सुनो इस करके आपां हर पूर्ण पक्ष विच गुरु नाल जुड़ के रहना अपना टाइम गुरु लई कढ़दे रहना 24 घंटिआं विचों कुछ टाइम आपां गुरु वास्ते कढ़ीए ये अपनी पहल दे आधार ते गल होगी इन्हां को बेनतियां प्रवान करनियां जी सतगुरु गुरु नानक साहब सच्चे पातशाह जी कृपा करन नाम बाणी दी दात बख्शिश करन और इसे तरह आप जी ने नाल जुड़े रहना वीडियो नूं शेयर करियो लाइक कमेंट करियो मेरा सतगुरु नानक चैनल सबसक्राइब कर लियो घंटी नूं जरूर दबा लियो ता जो एहो जी ज्ञान भरी भरपूर जानकारी तुहाड़े तक सब तो पहला पहुँच सके बेनतियां करो जी परवान दास नूं दिओ आग्या अगली वीडियो विच मिलदे हां जी आखो वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।